हेलो स्टूडेंट्स, माई सेल्फ पूनम सिंह, योर EVS टीचर. लेट्स स्टार्ट आवर टूडेज EVS क्लास. स्टूडेंट्स, डू यू नो दैट वर्ल्ड अराउंड अस इज़ वेरी ब्यूटीफुल, बट देर आर चेंजेस दैट कीप्स हैपनिंग इन द एटमोसफियर, द अर्थ क्रस्ट एंड ओशन. बट समटाइम दीज चेंजेस लीड्स डिजास्टर विच कॉज हैवी डैमेज ऑफ लाइफ एंड प्रॉपर्टी. So let's start our chapter number 4, that is in emergency situations. So in this chapter we are going to know about that what are the different type of natural calamities we have. So let's start our chapter number 4. Hello students, today we are going to start our EVS class, and in this EVS class you all are most welcome. I hope you all are fit and fine. Now today we are going to start our chapter number 4, and the name of the chapter is in emergency situations. So emergency means sankat, pareshani, aur situations ka matlab hota hai samay, yani pareshani ka samay ya sankat ka samay. So we can also say that a serious event that needs immediate action. So such a period of time is known as emergency situations. So in this chapter we are going to learn about natural calamities, role of people and organization, man-made emergencies, first aid and its importance. So let's begin our chapter. So let's start our class. Do you remember? Look at the picture and write their uses. So first picture is the picture of ambulance. So you know that what is the use of ambulance? Ambulance is used to carry patient to hospital for treatment. Second picture is first aid box. So first aid box is an immediate medical help, and it is used to a situation which poses an immediate threat to our life and property is called an emergency. So emergency means an emergency is a situation that poses an immediate risk to health, life, property or environment. So such a condition is called an emergency situation. तो इमरजेंसी सिचुएशन का मतलब होता है कि ऐसा सिचुएशन जो हमारे लाइफ, हमारी प्रॉपर्टी और हमारे इन्वायरमेंट के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करे. पॉजेस मीन्स टू क्रिएट प्रॉब्लम. वार्स, नेचुरल डिजास्टर एंड एक्सीडेंट्स में लीड टू एन इमरजेंसी. सो कौन कौन सा कंडीशन होता है जिसको हम बोलेंगे इट इज़ अ इमरजेंसी पीरियड और विच क्रिएट प्रॉब्लम फॉर अस. सो दिस इज़ वॉर. वॉर का मतलब होता है लड़ाई. Natural disaster means natural events like flood, drought, earthquake that cause great damage or loss of life. So इसका मतलब होता है natural disaster. And accidents का मतलब होता है दुर्घटना. So about accidents you know very well. So when these conditions take place, we call that this is emergency situation. So war, natural disaster and accidents, they may lead to an emergency. Natural calamities or natural disaster are catastrophe caused by the forces of nature resulting in a great loss of life and property. Okay, so natural calamities or natural disaster both are same because they are natural events and they cause a lot of loss of life and property. So these natural calamities or disaster, we call them catastrophes because they cause a great loss of life and property. And catastrophe ka matlab hota hai tabahi. So catastrophe means a sudden event that causes many people to suffer. And these catastrophe or natural calamities, they are caused by the forces of nature. So our nature, our earth has very strong forces, or you can also say that power in the form of forces. Earth has power,
and these forces govern our earth. It means regulate all the processes which take place on earth. So whenever there is a imbalance in natural forces, these imbalances result in a great loss of life and property. तो जो ये नेचर में जो फोर्सेस हैं, नेचर के पास जो फोर्सेस हैं, ये अर्थ को कंट्रोल करती हैं. अर्थ पे जितने भी गतिविधियाँ या जो भी प्रोसेस होता है, जैसे कि वेदर है, सीजन है, और टेम्परेचर है, प्रेशर है, सो ऑल दीज थिंग्स आर रेगुलेटेड बाय द नेचुरल फोर्सेस. तो जब भी इन नेचुरल फोर्सेस के बीच इम्बैलेंस क्रिएट होता है, सो दिस इम्बैलेंस रिजल्ट इन अ ग्रेट लॉस ऑफ लाइफ एंड प्रॉपर्टी. तो बहुत ही तबाही होती है, बहुत लाइफ बर्बाद होती है, प्रॉपर्टी बर्बाद होते हैं, घर बर्बाद होते हैं. सो सच अ कंडीशन, टेम्परेचर, प्रेशर एंड मैग्नेटिक फोर्सेस विच एक्ट एक्सटर्नली एंड इनसाइड द अर्थ रिजल्ट इन लार्ज स्केल डिस्ट्रक्शन. ओके, सो टेम्परेचर का मतलब होता है तापमान, प्रेशर मीन्स दबाव, एंड मैग्नेटिक फोर्सेज. सो मैग्नेटिक फोर्सेज मीन्स दैट आवर अर्थ इज बिहेव लाइक अ जाइंट बार मैग्नेट. मैग्नेट आप लोगों ने देखा होगा, मैग्नेट को हिंदी में चुंबक कहते हैं. हमारा अर्थ भी बिल्कुल एक मैग्नेट की तरह ही बिहेव करता है, एंड ड्यू टू दिस अर्थ हैज़ मैग्नेटिक फोर्सेस. सो व्हेन टेम्परेचर, प्रेशर एंड मैग्नेटिक फोर्सेस दे एक्ट एक्सटर्नली एंड इनसाइड द अर्थ दिस रिजल्ट इन अ लार्ज स्केल डिस्ट्रक्शन. तो मतलब ये हुआ कि जब टेम्परेचर, प्रेशर और मैग्नेटिक फोर्सेस एक्सटर्नली यानी ऊपर से एंड इनसाइड, इनसाइड यानी अंदर से, तो ये जब टेम्परेचर, प्रेशर और मैग्नेटिक फोर्सेस जब ये एक्सटर्नली एंड इनसाइड द अर्थ दे स्टार्ट टेकिंग एक्शन फ्रॉम एक्सटर्नली एज वेल एज इनसाइड द अर्थ, देन दिस रिजल्ट्स इन अ लार्ज स्केल डिस्ट्रक्शन. तो जब ये टेम्परेचर, प्रेशर और मैग्नेटिक फोर्सेस अर्थ के अंदर और अर्थ के ऊपर, जब दोनों ही साइड से यानी ऊपर से भी और नीचे से भी दे स्टार्ट टेकिंग एक्शन, सो सच अ एक्शन रिजल्ट इन फ्लड, ड्रॉट, साइक्लोन, सुनामी, लैंडस्लाइड्स, अर्थक्वेक्स and volcanoes are all natural calamities. So all these are example of natural disasters and they are also known as natural calamities. So about these natural calamities we will read one by one so you can capable to know about them. So let's start with natural calamities. So I hope you know that what is the meaning of natural calamities. So natural calamities means natural events like flood, drought, earthquake that cause great damage or loss of life. Now let's start with floods. So flood ka matlab hota hai baadh. During heavy rains the level of water in the river start rising and submerges the surrounding areas. So when there is a heavy rain, मतलब जब बहुत ज़्यादा बारिश होती है, द लेवल ऑफ वाटर इन द रिवर स्टार्ट राइजिंग. सो ड्यू टू हैवी रेन द लेवल ऑफ वाटर इन द रिवर स्टार्ट इंक्रीजिंग, स्टार्ट राइजिंग. तो जब बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो नदी में जो वाटर का लेवल होता है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और नदी ऊपर की तरफ बहना स्टार्ट हो जाती है, यानी जो पानी होता है वो ऊपर की तरफ बढ़ने लगता है. And submerges the surrounding areas. And नदी के आसपास जो area होती है, it also submerges inside the river. तो यानी कि नदी के आसपास जो area होती है वो भी नदी के पानी में डूब जाती है, क्योंकि नदी में जो पानी होता है वो नदी के level को cross कर जाता है, यानी बढ़ जाता है. Submerges means डूबना. तो आसपास का जो भी एरिया होता है वो नदी के पानी में डूब जाता है. दिस कॉसेस फ्लड, और इसी को हम फ्लड कहते हैं. सो सच अ कंडीशन व्हेन द लेवल ऑफ वाटर इन द रिवर स्टार्ट राइजिंग एंड
and it submerges the surrounding area. So this condition is called flood. These also occur due to landslides, deforestation and rapid melting of glaciers. So flood के और भी reason हैं, तो वो क्या क्या है? Landslides. Landslide means होता है the sudden fall of a mass of earth, rock etc. means जमीन का खिसकना. तो जो mountains होते हैं, जब उनके एक साइड से मिट्टी या पत्थर गिरने स्टार्ट हो जाते हैं, तो उसे हम लैंडस्लाइड्स कहते हैं. डिफॉरेस्टेशन मीन्स कटिंग ऑफ ट्रीज, पेड़ों का कटना या पेड़ों को काटना डिफॉरेस्टेशन कहते हैं. एंड रैपिड मेल्टिंग ऑफ ग्लेशियर्स, तो रैपिड मतलब होता है लगातार, इजंट इट. तो रैपिड मेल्टिंग, मेल्टिंग का मतलब होता है पिघलना. और ग्लेशियर्स मीन्स ग्लेशियर्स इज अ प्लेस वेयर डेंस आइस इज देयर. तो जब ग्लेशियर में जो आइस होता है वो जब मेल्ट होना स्टार्ट होता है, तो वो भी मेल्ट होके नदी की तरफ वाटर के फॉर्म में बढ़ना शुरू हो जाता है. तो जो आइस होता है वो भी मेल्ट होके वाटर के फॉर्म में रिवर में आके मिल जाता है, जिससे कि रिवर का जो लेवल होता है वो इंक्रीज हो जाता है. सो दिस लैंडस्लाइड्स, डिफॉरेस्टेशन एंड रैपिड मेल्टिंग ऑफ ग्लेशियर इज वन. सो लेट्स टॉक अबाउट प्रिकॉशनरी मेजर्स और प्रिवेंटिव मेजर्स टू प्रोटेक्ट फ्रॉम फ्लड और टू प्रिवेंट फ्लड. तो फ्लड को कैसे हम बच सकते हैं या फ्लड को कैसे हम रोक सकते हैं? Floods can be prevented by building dams and baths and by planting trees. तो फ्लड को हम रोक सकते हैं डैम बना के. डैम क्या होते हैं? सो डैम मीन्स अ वॉल बिल्ट अक्रॉस अ रिवर टू होल्ड बैक द वाटर एंड टू मेक अ लेक. मतलब कि नदी के बीच में एक वॉल बना देते हैं जिससे नदी के पानी को रोका जा सके एक आर्टिफिशियल लेक में. एंड बांध इज ऑल्सो अ बैरियर टू स्टॉप द फ्लो ऑफ वाटर. एंड बाय प्लांटिंग ट्रीज, और ज़्यादा से ज़्यादा हम पेड़ लगा करके वाटर के फ्लो को कम कर सकते हैं. Evacuate the flooded area and move to higher or elevated places. तो evacuate का मीन्स होता है टू मूव फ्रॉम डेंजर प्लेस. तो जिस प्लेस पर बाढ़ आई हो या आने की संभावना हो, उन फ्लडेड एरियाज को छोड़ के हमें ऐसे जगह जाना चाहिए जो ऊंचाई पे हो या फिर एलिवेटेड हो. तो हायर और एलिवेटेड मीन्स ऊंची जगह. तो हमें फ्लडेड एरिया को छोड़ के ऊंचाई वाले स्थानों पर चले जाना चाहिए. अवॉइड एरियाज प्रोन टू फ्रीक्वेंट फ्लैश फ्लड्स, और ऐसे एरिया में नहीं जाना चाहिए जहाँ पे जो एरिया ज़्यादा प्रोन हो. इट मीन्स वहाँ पे फ्लड के आने के चांसेस ज़्यादा हो. मतलब वहाँ पे फ्लड ज़्यादा आने की संभावना हो, तो हमें ऐसे एरिया में भी नहीं जाना चाहिए. डू नॉट अटेम्प्ट टू क्रॉस रिवर और फ्लोइंग स्ट्रीम्स वेयर वाटर इज अबव द नी लेवल. तो हमें ऐसे रिवर या स्ट्रीम को नहीं क्रॉस करना चाहिए जिसका वाटर हो वो नी के ऊपर हो. नी मीन्स हमारे घुटने के ऊपर हो. बी अवेयर ऑफ सबमर्ज रोड एंड ब्रिजेस, और हमें जो रोड और जो ब्रिज सबमर्ज्ड हैं, जो पानी में डूब गए हैं, उनसे भी सावधान हो जाना चाहिए. यानी ऐसे रिवर्स को भी नहीं क्रॉस करना चाहिए जिसमें रोड या फिर ब्रिजेस डूब गए हों. अर्थक्वेक्स एंड लैंडस्लाइड्स, तो अर्थक्वेक को हिंदी में भूकंप कहते हैं और लैंडस्लाइड्स का मतलब होता है जमीन का खिसकना. हिंदी में भूस्खलन भी कहते हैं. सो अभी आपको लैंडस्लाइड का मतलब भी बताया था कि लैंडस्लाइड मींस होता है द सडन फॉल ऑफ अ मास ऑफ अर्थ, रॉक एक्सेट्रा. यानी कि जब माउंटेन्स के एक साइड से पत्थर या मिट्टी जब गिरने लगता है, तो उसको हम लैंडस्लाइड्स कहते हैं.
An earthquake is the sudden trembling or shaking of the ground. So, when sudden movement of earth take place or shaking or trembling, तो जब अर्थ अचानक से हिलने लगे उसे हम क्या बोलेंगे? अर्थक्वेक कहते हैं. An earthquake is the sudden trembling or shaking of the ground. So, means that जब अचानक से अर्थ हिलने लगे, मूव करने लगे, तो उसको हम अर्थक्वेक कहते हैं. माइल्ड अर्थक्वेक इन हिली एरियाज लीड टू लैंडस्लाइड्स. माइल्ड मीन्स विच इज़ नॉट वेरी स्ट्रॉन्ग. सो माइल्ड अर्थक्वेक, द अर्थक्वेक विच इज़ नॉट वेरी स्ट्रॉन्ग इन हिली एरियाज लीड टू लैंडस्लाइड्स. तो हिली एरिया मीन्स पहाड़ी एरिया में जब माइल्ड अर्थक्वेक आते हैं तो उनकी वजह से लैंडस्लाइड होता है. क्योंकि क्या होता है तब? तो हिली एरियाज़ में माउंटेन्स होते हैं, पहाड़ होते हैं, जो क्या होते हैं, तो पहाड़ अचानक से पहाड़ों से मिट्टी पत्थर नीचे गिरना स्टार्ट हो जाता है. सो दैट इज़ कॉल्ड एज लैंडस्लाइड्स. सो इन हिली एरियाज़ लैंडस्लाइड्स टेक प्लेस ड्यू टू माइल्ड अर्थक्वेक. अर्थक्वेक कैन कॉज मेजर डिवास्टेशन. डिवास्टेशन मीन्स डिस्ट्रक्शन. तो अर्थक्वेक जो होते हैं, इट मीन्स अर्थक्वेक कैन कॉज मेजर डिवास्टेशन एज बिल्डिंग्स, ब्रिजेस, टॉवर्स एक्सेट्रा. तो जो अर्थक्वेक की वजह से मेजर डिस्ट्रक्शन होता है, मेजर डिस्ट्रक्शंस बिल्डिंग्स का होता है, ब्रिजेस का होता है, टॉवर्स का होता है. क्यों होता है? बिकॉज ड्यू टू अर्थक्वेक दे कोलैप्स. कोलैप्स का मतलब होता है गिरना. लीडिंग टू हैवी लॉस ऑफ लाइफ एंड प्रॉपर्टी. तो जब अर्थक्वेक की वजह से बिल्डिंग गिर जाएगा, ब्रिज गिर जाएगा, टावर गिर जाएगा, सो डेफिनेटली इट इज़ अ ह्यूज लॉस ऑफ लाइफ एज वेल एज प्रॉपर्टी ऑल्सो. सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट प्रिकॉशनरी मेजर्स और प्रिवेंटिव मेजर्स दैट हाउ वी कैन कीप आवर सेल्फ सेफ फ्रॉम फ्लड. इफ़ यू आर इनडोर्स स्टे देयर. अगर आप मानिए कि भूकंप का कंडीशन है और आप घर के अंदर हैं, इंडोर मीन्स घर के अंदर, तो आप वहीं रहिए, स्टे देयर. क्विकली मूव टू अ सेफ लोकेशन इन द रूम सच एज अंडर स्ट्रॉन्ग डेस्क, अ स्ट्रॉन्ग टेबल और अ लॉन्ग एंड इंटीरियर वॉल. तो मान लीजिए कि अगर भूकंप आ रहा है और आप घर के अंदर फंस गए हो, तो प्लीज स्टे देयर एंड जस्ट यू फाइंड आउट अ सेफ प्लेस इन योर रूम अंडर अ स्ट्रॉन्ग डेस्क. मानिए कोई स्ट्रॉन्ग डेस्क हो तो उसके नीचे यू कैन टेक शेल्टर. अ स्ट्रॉन्ग टेबल, कोई बहुत ही मजबूत टेबल हो, और अलोंग एन इंटीरियर वॉल, मतलब कोई भी ऐसा प्लेस जो जो आपके घर के अंदर मजबूत हो, जैसे टेबल हो गया या इंटीरियर वॉल, कोई ऐसा प्लेस जहाँ पे आप नीचे छुप करके चुपचाप बैठ जाएं और जो ऊपर का स्ट्रक्चर हो वो बहुत ही स्ट्रांग हो. तो टेबल के नीचे या डेस्क के नीचे या कोई इंटीरियर वॉल हो उसके नीचे आप छुप करके बैठ जाइए. अवॉइड स्टैंडिंग नियर विंडोज, लार्ज मिरर्स, हैवी फर्नीचर और अंडर हैंगिंग ऑब्जेक्ट. सो नो नीड टू स्टैंड नियर विंडोज. सो विंडो के पास नहीं खड़ा होना चाहिए या मिरर्स के सामने, जो लार्ज मिरर्स होते हैं, जो बड़े वाले मिरर्स होते हैं, उनके पास नहीं खड़ा होना चाहिए. हैवी फर्नीचर और अंडर हैंगिंग ऑब्जेक्ट्स. तो इट मीन्स दैट यू हैव टू अवॉइड ऑल दीज थिंग्स. तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स के पास नहीं खड़ा होना चाहिए बिकॉज इफ़ दे फॉल डाउन ऑन यू दे कॉज डैमेज. इफ़ यू आर आउटडोर्स, अगर आप घर के बाहर हैं, सो मूव टू एन ओपन एरिया वेयर फॉलिंग ऑब्जेक्ट्स आर अनलाइकली टू स्ट्राइक यू. तो अगर यदि हम घर के बाहर हैं तो हमें ऐसे जगह जाके खड़ा होना चाहिए ओपन एरिया में जहाँ पे हमारे ऊपर कोई भी चीज़ गिरने की संभावना नहीं हो. मूव अवे फ्रॉम बिल्डिंग्स, पावर लाइन्स एंड ट्रीज. और जहाँ पे आप खड़े हैं ध्यान दें कि आप बिल्डिंग, पावर लाइन और पेड़ों से दूर हों, नहीं तो इफ़
अगर गलती से भी वो सब ऑब्जेक्ट आपके ऊपर गिर जाएंगे, सो देन अगेन इट इज़ अ लॉस ऑफ लाइफ. सो दीज आर द प्रिवेंटिव मेजर्स एंड इफ यू फॉलो दीज प्रिकॉशंस सो यू कैन सेव योर सेल्फ फ्रॉम फ्लड एज वेल एज अर्थक्वेक ऑल्सो. सो स्टूडेंट, दैट्स ऑल फॉर टूडेज क्लास. इन नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस the remaining topics of this chapter. Till that, stay healthy, stay home, use sanitizer and mask, and keep yourself free from infection. So learn and revise the chapter again and again. Thanks for watching this video.